जी मैं इस टाइम मौजूद हाँ झंग सरगोदे रोड ते तुस वेख सकते हो कि पानी कितनी तेज़ी नाल दोबारा जड़ा चल गया है क्योंकि पिछू रेला पहुँच आया है और ये टाइम है 2:30 बजे का। 7 सितंबर उतू बारिश भी हो रही है, बहुत तेज़ बारिश हो रही है। तो पानी वेख सकते सामने अल्लाह वाला होटल भी तो नज़र आ रहा है। तो पानी की स्पीड चेक करो, ये पानी मुड़ दोबारा तो जड़ा ना ज़्यादा वध गया है, तुस वेख सकते हो पानी बहुत ज़्यादा है।